बच्चों, क्या आप लोग को पता है रंपा विद्रोह कब हुआ? तो बच्चों, ये ऑब्जेक्टिव क्लास 10th का भी है और कंपटीशन एग्जाम के लिए भी है। तो ये रंपा विद्रोह हुआ था 1922 को हुआ था। और कहाँ हुआ? ये आंध्र प्रदेश में हुआ था। और इसके जो नेता थे सीताराम राजू थे इसके नेता, जो कि एक अच्छे राष्ट्रवादी थे, अपने समाज के लिए, अपने राष्ट्र के लिए अच्छा कार्य किए, सभी के साथ मिलकर लड़े।